हेलो दोस्तों, ये HP का 10 पीस प्रिंटर है। इसमें प्रॉब्लम आ रहा है साउंड का। जैसे ऑन करते हैं प्रिंटर तो काफ़ी साउंड कर रहा है। केबल लगा होता। पकड़ो, मोबाइल पकड़ो, पूरा प्रिंटर आना चाहिए। देख सकते हैं इसमें साउंड आ रहा है काफ़ी। आइए देखते हैं इसमें क्या किया जाए। सबसे पहले इसको खोल लेंगे पीछे से। एक और उधर हट के वीडियो बना। पूरा प्रिंटर आना चाहिए भाई। इसका पीछे से खोलना होता है। कितना नट होता है इसमें? 3 नट होता है पीछे में 3 नट होता है। उसको खोलने के बाद खोलने के बाद ये बटन खोलते हैं। उसमें लॉक होता है ना? इसमें लॉक रहता है। उसमें लॉक होता है नीचे से, फिर ऊपर से, फिर ऊपर से ऐसे करेंगे निकल जाएगा। निकल गया। और उसको खोलने के लिए इसको खोलने के लिए प्रोसेस रहता है। और इसका आगे वाला ढक्कन खोलेंगे नीचे से। नीचे से लॉक रहता है। इसको ऊपर करेंगे ऐसे तो बाहर निकल जाएगा। देख सकते हैं बाहर निकल गया। सबसे पहले ये इसका मोटर चेक करेंगे। मोटर में जो पता है मोटर कहाँ पे होता है? यहाँ पे मोटर होता है। हाँ, वहाँ पे। केबल लगा के चेक करेंगे। ये वाला पिकअप जो है आवाज़ कर रहा है। वही दिक्कत कर रहा है। तो उसके लिए पूरा बॉडी खोलेंगे। इसका भी लॉक होता है। ये वाला मैकेनिक बाहर निकालेंगे इसका। मैकेनिक मैकेनिक सेट बोलते हैं इसको। मैकेनिक सेट। मैकेनिक सेट बाहर निकालेंगे। हाँ, मैकेनिक सेट का बाहर निकालेंगे। यहाँ पे 6 नट लगता है। 6 नट होता है। कहाँ पे कहाँ पे? एक यहाँ पे, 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 एक यहाँ पे। अब ये आ गया। अब इसको निकालेंगे पेपर सेंसर को बाहर। पेपर सेंसर कौन सा होता है? ये है पेपर सेंसर। ये वाला पेपर सेंसर होता है। इसको निकालेंगे बाहर। इसको ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे। मैकेनिक सेट को निकालेंगे। मैकेनिक सेट को बाहर निकालेंगे। एक और नट है यहाँ पे। ये आ गया बाहर और ये बाहर निकल जाएगा। ये बाहर निकल गया। तो ये वाला गियर देखिए, ये वाला गियर जो होता है ना, ये वाला गियर काफ़ी इसमें डस्ट भरा हुआ है। इसको पहले साफ़ करके देखेंगे। अगर साफ़ करने से चल गया तो ठीक है, नहीं तो ये दोनों गियर इसका चेंज कर देंगे। फिर आपका जो साउंड का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। इस गियर को ऐसे करके निकाल लेंगे, ऐसे करके निकाल लेंगे। फिर इस गियर को रख देंगे। इस गियर को इधर से ऐसे इसमें लॉक रहता है। ये वाला भी गियर बाहर आ गया। इसको भी खोल देंगे। ये रिले होता है। रिले को खोल करके फिर शुभम को देंगे। इसको बढ़िया से पानी से धो देगा। पानी से? हाँ, पानी से, पानी और सरफ से इसको बढ़िया से धो देगा। देख सकते हैं इसमें काफ़ी डस्ट लगा हुआ है। इसको अच्छी तरह से धो देगा। उसके बाद में ब्रश मारने से नहीं होगा? नहीं, इस गियर को भी बढ़िया से धो देगा साबुन शैम्पू लगा करके। फिर धो करके और इसमें पैक कर देंगे। इसको ऐसे लगा देंगे। पहले धो लेते हैं फिर बताते हैं आपको। तब तक के लिए पॉज कर देते हैं।